এই বিশেষ অনুষ্ঠান জনক গৌরব সাধনীর কারণে আপনার সকলকে স্বাগত জানাইছো। এগারী মহিলার সপোন যে মাতৃত্ব লাভ করব আর একটা সুন্দর জীবন যাপন করব, কিন্তু কেতিয়াবা এনেকুৱা হয় যে মাতৃত্ব লাভ করব নোৱাৰে, নিঃসন্তান হওয়ার হতাশায় তেখেতক আবরি ধরে। কিন্তু আজির সমাজত, আজি মেডিকেল সায়েন্সত আমার এনেকুৱা কিছুমান পদ্ধতি ওলাইছে যাক কয় IVF, আর এই IVF-র যোগেদি এগারী নিঃসন্তান মাতৃয়ে সন্তান লাভ করবল সক্ষম হয়। কিন্তু এই IVF প্রসিডিউরে কি করব পড়া যায়, এই সকলবোৰ প্রশ্ন লৈ পেলাই আমি আজি আহি উপস্থিত হয়েছো সৃষ্টি হসপিটালত। তাত আমি এজন অতি এক্সপিরিয়েন্সড স্পেশালিস্ট ইনফার্টিলিটি আর IVF স্পেশালিস্ট আমি আমন্ত্রণ করে আনছো আমার এই অনুষ্ঠানলে। তেখেতে যোৱা 10 বছর ধরে এই IVF প্রসিডিউরের লগত, IVF আর বেলেগ ইনফার্টিলিটি সমস্যার লগত তেখেতে জড়িত হয়ে আছে, আর বহুতো নিঃসন্তান দম্পতিক তেখেতে হাঁহি মুখ দেখুৱাইছে, সন্তানের মুখ দেখুৱাইছে। আর তারপরে তো আমার ডিব্রুগড় সৃষ্টি হসপিটালত যোৱা 2 বছর ধরে IVF স্পেশালিস্ট হিসাবে আছে, আর তেখেতে গোটেই মাহটোর ভিতর প্রায় 3 সপ্তাহমান আমার সৃষ্টি হসপিটালত থাকে। তারপরে তেখেতে নর্থ ইন্ডিয়ার বহুত কিখন হসপিটাল যেনে জয়পুর, চণ্ডীগড়, পাটনা আর মালদাত ভিজিটিং কনসালটেন্ট IVF স্পেশালিস্ট হিসাবে তেখেতে আছে। তেখেতৰ নাম হৈছে ডক্টর অরিত্র প্রধান। ডক্টর প্রধান, প্লিজ ওয়েলকাম টু আৱাৰ শ্ব'। মই প্রথমতে আপনার প্রশ্ন এটা সুধিব বিচাৰিম, মই অসমীয়াতে সুধিম, আপনি যদি অসমীয়াত দিগদারি পায় বা অকমান হেৰি পায় তেতিয়া আপনি হিন্দীত কব পাৰিব, মই মাজে মাজে হিন্দীতে বলুম বা উসকো জিতনা জৰুৰত হে থোড়া যিমান পাৰো মই তাক অনুবাদ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। এতিয়া আমাৰ হোপফুলি মেৰা হিন্দী সবটো সমজ ডেফিনেট ডেফিনেট আপুনি বুজি পাব, মই কোশিশ কৰুঙা কি জিতনা আসান ল্যাংগুৱেজ মে মই সবকো সমজা পাও। হয় উতনা ঠিক আছে। আমি প্রথমতে আপনার পর জানিব বিচাৰিম যে IVF, আমি আজিকালি প্রায় শুনি আছো যে IVF, এই IVF মানে নো কি, এই IVF কি খুব জটিল প্রক্রিয়া নাকি, তার বিষয়ে আমাক কওকচোন। IVF ইয়ানি টেস্ট টিউব, পহলে লোগোঁ কো ইয়ে লাগতা থা শায়দ টেস্ট টিউব মে বাচ্চা হোতা হ্যায়, লেকিন ইয়ে নাহি হ্যায়। IVF কা ফুল ফর্ম হ্যায় ইন ভিট্রো ফার্টিলাইজেশন, ভিট্রো মতলব বডি সে বাহার, মতলব বাহার হম फर्टिलाइजेशन करते हैं। जो क्या होता है कि नॉर्मल प्रोसेस में जब किसी को बच्चा आता है तो शुक्राणु पुरुष के शरीर से आता है और डिम्बाणु स्त्री के शरीर से आते हैं, दोनों जब एक साथ मिलते हैं तो बच्चा तैयार होता है, और ये प्रोसेस बॉडी के अंदर होता है, शरीर के अंदर होता है। यही प्रोसेस जब हम शरीर के बाहर करते हैं, आर्टिफिशियली आर्टिफिशियल एनवायरमेंट में करते हैं, तो उसको हम IVF यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। तो डिम्बाणु और शुक्राणु का जो फर्टिलाइजेशन है, जो मिलन है, वो शरीर के बाहर होता है, इसी को हम इन विट्रो फर्टिलाइजेशन बोलते हैं, IVF बोलते हैं, जहां पे बच्चा तैयार होता है बाहर, लेकिन वो तैयार होने के बाद उसको फिर से माँ की यूटरस में ही हम डाल देते हैं और बच्चा बड़ा होता है या पैदा होता है माँ के शरीर से। সমাজত এটা ধারণা আছে টেস্ট টিউব বেবি বলে, কলে টেস্ট টিউব ধর টেস্ট টিউবতে হল ল্যাবতে ডাঙর দীঘল পড়লে আর অবশেষত আপনি মাক বাপক গদাই দিলে, তেনে একটা ধারণা আছে, কিন্তু সেটু সম্পূর্ণ সত্য কথা। তার মানে যিখিনি প্রক্রিয়া ন্যাচারাল ভাবে মানুষের শরীরত হয়, এগারী মাতৃর শরীরত হয়, সেইখিনি প্রক্রিয়াকে আপনাদের বাহিরত করে। এটা মানে একটা কথা জানিব বিচারিম যে প্রেগনেন্সি, আপনি কথা কলে যেহেতু যে প্রেগনেন্সি ভিতর হয়, হয়ে পেলে তাতে মানে সন্তানটা জন্ম হয়। এতিয়া IVF বুলি আমি গম পালো যে এই বস্তুটো কৃত্রিমভাবে আপনাদের খুব স্পেশালাইজ প্রসিডিউর, যিমানটো মই গম পালো আপনার পৰা, সেই গোটেই বস্তুখিনি আপনাদের বাহিরত করে পেলায় আকৌ সেই বস্তু মানে সেই যেটো ভ্রূণটো, সেই ভ্রূণটো আপনাদের স্থাপন করে এজন এগারী মাতৃর ইউটেরাসত। এতিয়া কথাটো হৈছে যে IVF প্রসিডিউর, IVF কিয় করবলগীয়া, কি কি প্যাথলজিক্যাল সমস্যা বা কি কি মানে প্রবলেম হলে এগারী মাতৃ আপনার আসল কাক কাক চাপিব, আপনি হয়তো বুঝি পাইছে অসমীয়া ভালো বুঝি পাইছে, হ্যাঁ বুঝি পাইছে হয়তো কব পড়া নাই, কিন্তু হয় মই আপকো এক বাতাও কি IVF কিস কিস কো জরুরত হয়, কাক কাক প্রয়োজন বিশেষকে। এক্স্যাক্টলি, পহলা চিজ মই বাতাও কি IVF ইয়ানি ইনফার্টিলিটি, ইয়ানি জিনকো বাচ্চা নেহি হো রহা, ইয়ে কোই বিমারি নেহি হয়, সবকো লাগতা হ্যায় কি হামে কুছ বিমারি হ্যায় ইসিলিয়ে। দুনিয়া কে 25%
25% लोगों को इनफर्टिलिटी किसी ना किसी कारण से होता है, ये कोई बीमारी नहीं है। हम एज ए इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट सिर्फ हेल्प करते हैं कि उनको सही रास्ते से प्रेगनेंसी आ जाए, हम कोई बीमारी का ट्रीटमेंट नहीं कर रहे। इसीलिए हमारे पास जो भी पेशेंट आते हैं उसको हम पेशेंट नहीं बोलते, हम फाइल के ऊपर लिखते हैं गेस्ट नेम, नॉट पेशेंट नेम, बिकॉज दे आर गेस्ट टू अस। जहाँ पे हम लोग उनको सिर्फ हेल्प कर रहे हैं कि वो प्रेग्नेंट हो जाए, और इनफर्टिलिटी यानी हमें बच्चा नहीं हो रहा है ये बीमारी नहीं है। जो ज्यादातर लोगों को लगता है कहीं ना कहीं ये एक बड़ा बीमारी है और इसीलिए हमें बच्चा नहीं हो रहा है। ইয়াতে বহুত সোশিয়াল নর্মস কিছুমান থাকে, মানুহে ধরো প্রেসারাইজ করে যে নিখন্তান বা কিছুমান টার্মস মুভি জি ক্যামেরা সে ক্যামেরা দিব রাখো হয় এক্স্যাক্টলি ঘর সে বাহার সে পড়োশী সে ज्यादातर ये होता है अरे शादियों के इतने दिन हो गया बच्चा नहीं होगा। लेकिन ये नहीं है, क्योंकि ज्यादातर लोगों को यही नहीं मालूम कि किस टाइम पे हम हस्बैंड वाइफ संबंध रखने से प्रेगनेंसी आ सकता है। ज्यादातर लोगों को यही नहीं मालूम। आज के दुनिया में ज्यादातर वर्किंग होते हैं, काम करते हैं, इवन हस्बैंड भी काम करते हैं, वाइफ भी काम करते हैं, दोनों काम करने की जगह पे जाते हैं, एक शहर दूसरे शहर में जाते हैं। किस टाइम पे वो लोग एक दूसरे से मिल रहे हैं, शायद महीने में 2 दिन या 3 दिन, वो फर्टिलिटी पीरियड में आता है कि नहीं आता है यही उनको नहीं मालूम। और वो सोचते हैं कि 2 साल हो गया 3 साल हो गया हमें बच्चा नहीं हो रहा है, इसका मतलब कोई बीमारी। এটো মই দৰ্শক ইয়াৰে কব বিচাৰিছো, এটো বৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ কথা তেখেতে কৈছে, এজন অভিজ্ঞ আপোনাৰ স্পেচিয়েলিষ্টে তেখেতে এই কথাষাৰ কৈছে। মই এটো বিশেষকৈ গুৰুত্ব দিব বিচাৰো, মানুহে যে কয় যে তেখেত নিখন্তান হ'ল, তেখেত ইনফাৰ্টাইল হ'ল, কিন্তু ইনফাৰ্টাইল তেখেতে যি ধৰণে ক'লে যে সময়টো, এতিয়া 2 বছৰ কাল তেখেতৰ ল'ৰা ছোৱালী হোৱা নাই, সেইটো 2 বছৰটোৱে চাইছে, কিন্তু সেইটো সময়ত কিমান বাৰ তেওঁলোকে লগ পালে বা একেলগে তেওঁলোকে থাকিলে বা সেই থকা সময়টো বা ফাৰ্টাইল পিৰিয়ড হয়নে নহয়, সেইবিলাক বহুত মানে সৰু সৰু কথা আছে যিবিলাক আমি যদি গুৰুত্ব দিওঁ আৰু এজন স্পেচিয়েলিষ্টৰ পৰামৰ্শ লওঁ তেতিয়া আমি লাভৱান হ'ম বুলি ভাবোঁ। তাৰপিছত মই আপোনাক আৰু এটা কথা সুধোঁ, যি ধৰণে আপুনি ক'লে যে বেলেগ বেলেগ চহৰত থাকে, বেলেগ বেলেগ চহৰত থাকে, ধৰক টাইমিংটো নিমিলে, টাইমিংটো নিমিলে, এতিয়া ধৰক এগৰাকী মহিলাই কেতিয়া গম পাব যে তেখেতক IVF প্ৰয়োজন বুলি? ज्यादातर हम इनफर्टाइल कपल यानी बच्चा नहीं हो रहा है उनको ही बोलते हैं, जो हस्बैंड वाइफ साथ में रहते हैं। एक साल साथ में रहने के बावजूद अनप्रोटेक्टेड इंटरकोर्स, मतलब जहाँ पे कोई दवाई नहीं लिए हैं और खुद आपस में संबंध रखने के बाद एक साल के बाद भी बच्चा नहीं हो रहा है, उनको हम इनफर्टाइल कपल बोलते हैं या बोलते हैं किसी डॉक्टर को दिखाइए, आपको दिखाने का जरूरत है। इसका मतलब ये नहीं है उनको कोई बीमारी है, उनको दिखाने का जरूरत है। बेसिक इन्वेस्टिगेशन हम पहले कर लेते हैं और उसके बाद हम देखते हैं उनको किस प्रोसेस से हम प्रेगनेंसी लाया जाए। उनमें अगर देखा जाए कि कोई प्रॉब्लम है जहाँ पे मेल फैक्टर भी हो सकता है, यानी पुरुष में भी समस्याएं हो सकते हैं, नहीं तो स्त्री में भी समस्याएं हो सकती है, वो देखने के बाद उसमें बहुत कोई फैक्टर है जहाँ पे हम डिसाइड करते हैं कि इनको टेस्ट ट्यूब यानी IVF की जरूरत है। जहाँ पे उम्र एक बड़ा फैक्टर है, जिनको ज्यादा उम्र हो गया है, जिनको बच्चा चाहिए, क्योंकि उम्र के साथ साथ हम जानते हैं पुरुष में एवं एंड स्त्री में दोनों में शुक्राणु या अंडाणु का संख्या या उनका क्वालिटी वो दोनों ही कम होते जाते हैं। तो ये एक बड़ा फैक्टर है जिसको हम मेन फैक्टर मानते हैं कि एज। बाकी दोनों के बेसिक जांच करने के बाद हम उनको बताते हैं कि उनको टेस्ट ट्यूब की जरूरत है कि नहीं। এটা আপনি ডাঙর কথা না কলে পড়া, আমি সাধারণত কি কই মহিলাগৰাকীকে বেছি আমি দুখ দিও যে তেখেতে, কিন্তু ইয়াতে প্রুফ পে মই আপকো বাতাও কি ক্লিনিক মে জিতনা হাম দেখতে হ্যায় আজ 10 সাল সে অলমোস্ট অল ওভার নর্থ ইন্ডিয়া अगर आप बोल सकते हैं টেস্টিক বেবিস কে উপর কাম করার কে বাদ মই ইয়ে বল সকতা হুম ইয়ে 50-50 হ্যায় 50% अगर पुरुष जिम्मेदार है कि बच्चा क्यों नहीं हो रहा है उसके लिए, तो 50% महिला ही जिम्मेदार है। लेकिन हम इसके लिए 100% महिलाओं को दोष देते हैं कि बच्चा नहीं हो रहा है, मतलब महिला का ही कोई दोष है, नहीं। हम ये देखते हैं कि 50% क्षेत्रों में पुरुष ही जिम्मेदार है जिसके कारण बच्चा नहीं हो रहा है। ये तो बहुत डांगर कथा कैसे अपनी जो पुरुष को यार करना कॉमन भावे माने
জহৰিয়া বুলি মই নকওঁ, মানে কষ্টটো হ'ব পাৰে এই ইনফাৰ্টাইল হোৱাৰ কষ্টটো। এতিয়া কথা কথাটো হৈছে যে আপোনাৰ পৰা গম পালোঁ যে 50-50 মানে 50% মাইকী মানুহগৰাকীৰ হ'ব পাৰে মানে সমস্যা হ'ব পাৰে, 50% পুৰুষৰ হ'ব পাৰে। এতিয়া কথাটো হৈছে যে বিশেষকৈ মহিলা এগৰাকী আপোনাৰ ওচৰত যেতিয়া অনা হয়, আপুনি মহিলা এগৰাকীক ধৰক চালে, এতিয়া আপুনি কেনেকৈ গম পাব যে পুৰুষজনো মানে তাৰ পুৰুষজনৰ কিবা সমস্যা থাকিব পাৰে, তেওঁকো আপুনি স্পেচিয়েল কিবা টেষ্ট বা তেনেকুৱা ধৰণৰ কৰাই নেকি? চিম্পল উনকা শুক্ৰাণু কা যাঁচ কৰনে সেই হমে মালুম চলতা হে কি শুক্ৰাণু কেছে হে অর উনকা কোৱালিটি কেছা হে অর শুক্ৰাণু হমে টেষ্ট বেদি কা জৰুৰত হে কি, क्योंकि एक मिनिमम क्वालिटी या क्वांटिटी का जरूरत है शुक्राणु का, जिससे हमें ये डिपेंड करता है कि हम अगर हम महिला का कोई भी क्राइटेरिया छोड़ दें और सिर्फ पुरुष को लेके सोचें तो उनका सिर्फ शुक्राणु का जांच करने से हमें मालूम चल जाता है कि हम नॉर्मली इनको बोल सकते हैं कि कंसीव करें, नॉर्मली कोशिश करें या आईवाई जैसे सिंपल प्रोसेस करें जिनको हम बोलते हैं इंट्रायूटराइन इंसेमिनेशन, जहाँ पे हस्बैंड के पास से हम सीमेन लेके उसको वॉश करके उसमें से अच्छा शुक्राणु निकाल के स्त्री के शरीर में डाल देते हैं। ये सिंपल प्रोसेस में जाए या डायरेक्टली टेस्ट ट्यूब बेबी यानी आईवीएफ में जाए, सिर्फ एक शुक्राणु का जांच करने से हमें ये मालूम चल सकता है। अपनी जिन्हें के कॉलेज इतिहास जे पुरुषों माने শুক্ৰাণু খিনি চাই পেলাই আপুনি গম পাব পাৰে যে তাত ভাল শুক্ৰাণু আছে নাই বা তেখেতে হেৰি কৰিব পাৰে। এতিয়া কথাটো হৈছে যে নিসন্তান যদি এগৰাকী এহাল দম্পতি আপোনাৰ ওচৰলৈ আহে, আহি পেলাই মাইকী মানুহগৰাকী কি কি কাৰণে ইনফাৰ্টাইল বা নিসন্তান হ'ব পাৰে, তাৰ কিবা স্পেচিফিক কিছুমান কাৰণ আছে নেকি বা কিছুমান লক্ষণ আছে বা কিবা টেষ্ট আপোনালোকে স্পেচিফিক কৰায়, তাৰ বিষয়ে অলপ আমাৰ দৰ্শকে জনাকে ক'ব নেকি? ক'ব सिर्फ पुरुष के लिए मैं बोल दिया आपको कि सिर्फ शुक्राणु का जांच करने से होता है, वैसे स्त्री के लिए उनका बेसिक हार्मोनल प्रोफाइल जो हमारे शरीर में स्त्री के शरीर में डिंबाणु तैयार करने में हेल्प करते हैं, वो बेसिक हार्मोनल प्रोफाइल हम पहले कर लेते हैं, वो सिंपल ब्लड टेस्ट से हो जाता है। तो सिंपल ब्लड टेस्ट, एक ब्लड देने से और बेसिक हार्मोनल प्रोफाइल करने से हमें मालूम चल सकता है कि इनके शरीर में हार्मोन का यानी डिंबाणु तैयार करने का क्षमता कितना है, या क्योंकि पुरुष के शरीर में शुक्राणु तैयार होते हैं लेकिन स्त्री के शरीर में डिंबाणु तैयार नहीं होते हैं। जब एक फीमेल चाइल्ड नहीं एक बच्ची जब वो पैदा होती है तो कुछ संख्या में डिंबाणु लेके ही माँ के शरीर से पैदा होती है, और जैसे जैसे वो बड़ी होती जाती है हर महीने में मेंस्ट्रुएशन के साथ एक एक डिंबाणु हर महीने शरीर से निकलते जाते हैं, और जिस टाइम पे आके जिस एज में आके उनका पूरा डिंबाणु का स्टॉक खत्म हो जाता है उसको हम मेनोपॉज बोलते हैं, जब महीना होना यानी मेंस्ट्रुएशन होना बंद हो जाता है। तो यही डिंबाणु का स्टॉक कितना है, उसका क्वालिटी कैसा है, ये सिंपल हार्मोनल प्रोफाइल ब्लड टेस्ट से हमें मालूम चल सकता है। प्रथम माने ब्लड टेस्ट तो ये आरंभ हो पड़े अपना, और उसी ब्लड टेस्ट से हम उनको बता सकते हैं कि आपको टेस्ट ट्यूब बेबी का जरूरत है कि नहीं। इसके साथ साथ बाकी जो फैक्टर्स हैं, उनके यूटरस कैसा है, जहाँ पे बच्चे को हम रखेंगे ट्रांसफर होने के बाद वहाँ पे कोई डिफिकल्टी है कि नहीं है, किसी पेशेंट को एंडोमेट्रियोसिस होते हैं जिसको चॉकलेट सिस्ट बोलते हैं या किसी को सिस्ट होते हैं, बहुत सारा फैक्टर होता है, किसी को यूटरस में एक ट्यूमर है जिसके वजह से वो ट्यूमर निकालने के बाद हम उनको फिर से बच्चा IVF से उनको हम प्रेग्नेंट बना सकते हैं, जहाँ पे देख सकते हैं कि उनका उनके शरीर में डिंबाणु का कमी है, जहाँ पे हम बोल सकते हैं कि डोनर ओसाइट भी ले सकते हैं। तो बेलेगोर डिंबाणु लेके अपनी कोई कोई पड़े यदि मां का डिंबाणु काम न करे तो जैसे हमारे स्पर्म बैंक होते हैं वैसे हमारे लिए ब्लड बैंक होते हैं, जैसे जिनके शरीर में खून का कमी है उनके लिए ब्लड है, जिनके बॉडी में शुक्राणु का कमी है उनके लिए स्पर्म बैंक है, वैसे ही जिनके बॉडी में डिंबाणु का कमी है उनके लिए ओसाइट बैंक है। और ये सारे फैसिलिटीज यहाँ पे सृष्टि हॉस्पिटल में अवेलेबल है, सारा चीज अवेलेबल है जो हम रेगुलर बेसिस में करते हैं। এতিয়া মই আপোনাক আৰু এটা কথা সুধো যে IVFৰ কথা আজিকালি প্ৰায় মানুহে এটা চাম মানুহে গম পোৱা হৈছে যে IVF কি বস্তুটো, কিন্তু IVFৰ লগত বহুত কথা জড়িত হৈ আছে, যেনেকে ধৰক IVF হলে বেবিটো কেনেকুৱা হ'ব, বাচ্চাটো কেনেকুৱা হ'ব বা বাচ্চাটো স্বাস্থ্যৱান হ'ব নহয়, এই তেনেকুৱা ধৰণৰ বহুতখিনি বস্তু হেৰি হৈ আছে। পেচেণ্ট মুঝে ইয়ে চিজ পুছতে হে কি IVF হোনে সে বাচ্চা নৰ্মাল হ'বা না,
हमारे जैसे ही होगा ना। एक चीज सबको समझना है, आईवीएफ में हम कोई आर्टिफिशियल, कोई कंप्यूटर कुछ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ जो चीज शरीर के अंदर होता था वही चीज को हम शरीर के बाहर कर रहे हैं। स्त्री का ही डिम्बाणु है, डिम्बाणु लेके और पुरुष का ही शुक्राणु लेके बच्चा तैयार कर रहे हैं। तो एक नॉर्मल प्रेगनेंसी में जहाँ पे एक कपल नॉर्मली प्रेग्नेंट हो रहा है, बच्चा जैसा होता है आईवीएफ में वैसा ही होता है। आईवीएफ होने से अबनॉर्मल होने का कोई चांसेस नहीं है। एक चीज समझना है, नॉर्मली प्रेग्नेंट होने से जितना एबनॉर्मल होने का चांसेस है, आईवीएफ से भी उतना ही एबनॉर्मल होने का चांसेस है। इससे कोई ज्यादा कम नहीं होता है। तो आईवीएफ से यानी टेस्ट ट्यूब बेबी से बच्चा दूसरे तरीके से पैदा नहीं हो रहा है। हम सिर्फ भ्रूण यानी एम्ब्रायो को तैयार कर रहे हैं बाहर, और लेकिन वो बड़ा हो रहा है, सब कुछ हो रहा है माँ के शरीर में। तो एबनॉर्मलिटी नॉर्मली जितना होने का चांसेस है आईवीएफ में भी उतना ही चांसेस है। नॉर्मल जितना होने का चांसेस है आईवीएफ में भी उतना ही। মই যে যিমানখিনি আপোনাৰ লগত কথা পাতি মানে গম পালো যে গোটেই প্ৰচেছটো মানে প্ৰেগনেন্সি প্ৰচেছটো খালি আপোনালোকে ইনিচিয়েট কৰে, প্ৰেগনেন্সি প্ৰচেছটো আপোনালোকে যিটো ধৰক কিবা এটা ৰোগৰ কাৰণে, ৰোগ বুলি নকওঁ, ধৰক কিবা পেথলজিকেল কণ্ডিশ্যনৰ কাৰণে হোৱা নাই, আপোনালোকে সেইটো ইনিচিয়েট কৰি সম্পূৰ্ণ ভ্ৰূণটো আপোনালোকে তাতে স্থাপন কৰে, মাকৰ পেটতে স্থাপন কৰে, আৰু ডেলিভাৰী প্ৰচেছটো যেনেকে নৰ্মেল বাচ্চা ডেলিভাৰী হয় ঠিক সেইধৰণে এতিয়া মই এটা কথা সুধো তাৰ লগত জড়িত থকা কথা এটা, যে আপোনালোকে যেতিয়া আইভিএফ কৰে প্ৰকৃতিকভাৱে যি প্ৰকৃতিয়ে যিধৰণে মানে যিধৰণৰ প্ৰেগনেন্সি হয় সেইধৰণৰ ধৰক তাত পিছলে 10 বা 20 সাল কাগজ রেকর্ড লিয়া যায় পুরো দুনিয়া মে তো আইভিএফ কা সাকসেস রেট 40-50% 40-50% দুনিয়া কে সবসে আচ্ছে সেন্টার মে इससे ज्यादा नहीं है। क्यों नहीं है? क्यों आईवीएफ में 100% नहीं है? पेशेंट आके मुझे पूछते हैं, सर गारंटी है ना? मैं पेशेंट को एक ही चीज बोलता हूँ, आप मुझे गारंटी दीजिए कि 5 मिनट बाद मैं जिंदा रहूंगा। तो अगर उस चीज का गारंटी नहीं है तो मैं कैसे गारंटी दूं कि आप प्रेग्नेंट हो ही जाएंगे? नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फैक्टर्स है जिसके कारण, क्योंकि एक चीज देखिए, हम डिम्बाणु देख सकते हैं बाहर कि उसका क्वालिटी कैसा है, हम शुक्राणु देख सकते हैं बाहर कि उसका क्वालिटी कैसा है, दोनों को मिला के बच्चा तैयार कर सकते हैं, उसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सा बच्चा अच्छा है, कौन सा भ्रूण यानी एम्ब्रायो अच्छा है, उसको हम माँ के शरीर के अंदर डाल सकते हैं। लेकिन यूटरस के अंदर या माँ के बच्चादानी के अंदर वो भ्रूण बैठेगा या नहीं बैठेगा, इम्प्लांटेशन होगा या नहीं होगा, ये अभी भी नेचर के ऊपर डिपेंड है। ये चीज अभी तक इन्वेंशन ही नहीं हुआ है, आविष्कार नहीं हुआ है, तो ये चीज नेचुरली डिपेंड है। हम सिर्फ अंदर अच्छा बना के डाल सकते हैं, बट वो माँ के शरीर के अंदर, बच्चादानी के अंदर वो भ्रूण एम्ब्रायो इम्प्लांटेशन होगा यानी बैठेगा कि नहीं बैठेगा, ये हम बाहर से नहीं देख सकते। कोई भी फैक्टर अभी तक इन्वेंशन ही नहीं हुआ है यानी आविष्कार नहीं हुआ है जहां से हम उसको बिठा सकते हैं। अगर आईवीएफ में या कोई भी प्रोसेस में ये इम्प्लांटेशन अगर हम कर पाते तो हम 100% बता सकते थे कि गारंटी है। लेकिन ये प्रोसेस अभी भी नेचर पे डिपेंड है, इसीलिए हम सिर्फ अंदर डाल सकते हैं, लेकिन वो बच्चा माँ के शरीर में बैठेगा कि नहीं बैठेगा ये नेचर के ऊपर डिपेंड है। इसीलिए सक्सेस रेट 40-50% है पूरे दुनिया में सबसे अच्छे सेंटर में। एवरेज अगर लिया जाए पूरे 1 साल का 2 साल का 10 साल का तो 40-50% है, जो सृष्टि हॉस्पिटल में भी सेम है। मैं पिछले 2017 में पूरा 2017 का डाटा अगर लिया जाए तो सृष्टि हॉस्पिटल में हमारा सक्सेस रेट अराउंड 45% है। फर्स्ट 6 मंथ्स 2018 का, 2018 का फर्स्ट 6 मंथ्स में हमारा सक्सेस रेट अराउंड 43% है। दुनिया के किसी भी सेंटर को अगर कंपेयर किया जाए तो सृष्टि में हम उतना ही अच्छा काम कर रहे हैं जो बाहर किसी भी सेंटर में। ये तो हमारा माने অসমত এটা হেৰি আছে যে বাহিৰলৈ গ'লে ভাল হ'ব, কিন্তু বাহিৰতে নহয়, আমাৰ ডিব্ৰুগড়তো বহুত যথেষ্ট অভিজ্ঞ ডক্টৰ আহিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে। এতিয়া ডক্টৰ প্ৰধানৰ লগত কথা পাতি মই সেইটোৱে গম পালোঁ। মই ডক্টৰ প্ৰধানক এটা ব্যক্তিগত প্ৰশ্ন সুধিব বিচাৰিছোঁ,
যে আপুনি ধরক এজন আইভিএফ স্পেশালিস্ট হিসাবে যিমানখিনি গম পালো আপনার কথাবার, যে আপনি বহুত জায়গা ঘুরে নর্থ ইন্ডিয়ার ধরক ভালেমান কেইখন স্টেটত আপনি যায়, আপনার অভিজ্ঞতার বিষয়ে আমাক আমাক কোক যে আপনি এই ফিল্ডত প্রথমতে মই বেসিক্যালি আপনার পৰা জানিব বিচাৰিছো আপনি এজ এ গাইনোকোলজিস্ট আপনি বিশেষকৈ আইভিএফত কিয় আপনার আপনার ইমান ইন্টারেস্ট, আপনি আইভিএফত মানে কিয় আপনি আহিলে আর আপনি আপনার অভিজ্ঞতা কেনেকুৱা? शुरुआत से लेके बचपन से मेरे पापा भी गायनोकोलॉजिस्ट हैं और इसमें एक था कि मैंने अपने वंश और क्रम में भी वस्तु पाले हैं खुनी खुनी बहुत तरह की गिला था मैंने घरों दे अपन जी देख सो और मैं ये क्योंकि जब गायनोकोलॉजिस्ट बना मैं और फिर जब काम करने लगा गायनोकोलॉजी के फील्ड में तब जो इनफर्टाइल कपल है या जिनको बच्चा नहीं हो रहा है जब वो आपके सामने बैठ के रोएंगे तब आपको मालूम चलेगा कि उनका दर्द क्या है, ठीक है। और जब मैंने ये ट्रीटमेंट यानी आईवीएफ इनफर्टिलिटी ट्रीटमेंट मैंने शुरू किया था 10 साल पहले, तब जिनको सक्सेस हो जाता था उनके मन में या उनके चेहरे पे जो खुशी आप समझ नहीं सकते हैं, जब कोई कपल 20 साल प्रेगनेंसी के बाद 20 साल शादी होने के बाद प्रेगनेंसी लेके बच्चा लेके आपके पास आता है और आके आपको ये बोलते हैं कि आप तो मिडिल मैन है, एक ऊपर भगवान है, बीच में आप है और उसके बाद ये है, उस सेटिस्फेक्शन का कोई और कंपैरिजन नहीं है। तो इसलिए उनके लिए तो मैं भगवान हूँ, लेकिन उनको मैं ये समझा नहीं पाता हूँ, मैं सिर्फ इंसान हूँ, हेल्प कर रहा हूँ कि आपको प्रेगनेंसी आ जाए। तो उसी टाइम से ये इंटरेस्ट था करूं और करते करते धीरे धीरे बस अब तो सिर्फ यही करता हूं, बाकी नॉर्मल वैसे गायनोकोलॉजिकल प्रोसेस में बहुत कमी करता हूं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो नहीं करता हूं, लेकिन आईवीएफ में क्योंकि इसमें काम करने का जो मजा है या सेटिस्फेक्शन है, पेशेंट को खुशी दे पाता हूँ नहीं भी दे पाता हूँ, जो जिनको सक्सेस नहीं आता है उनको जैसे दर्द होता है वैसे मुझे भी होता है, क्योंकि पेशेंट का सक्सेस मेरा सक्सेस है। अपने अपना अभिज्ञता के बारे में मैं स्पेशली जानिबो बिचारिछो, धरक अपनी अपना रेफले इटा कैमरा मा देखिसे ना कोबुनो बहुत खिनि म सर्टिफिकेट अपना देखिसु गुटे वर्कम प्राय माने सर्टिफिकेटे पडि आस आमा आमा जस्ट आमा दर्शक क जे अपनी की माने ट्रेनिंग लले बा जानो कारण स्पेशलाइज किबा अपनी काम करिसे नेकि कारण इनफर्टिलिटी और आईवीएफ का ट्रेनिंग तो मैंने लिया था क्लिनिक यूएस बॉम्बे से, उसके बाद मैंने काम किया था डॉक्टर मल्होत्रा आगरा में उनके साथ, फिर क्योंकि पापा गायनोकोलॉजिस्ट है पैसे उनके साथ पापा से, हाँ बोल सकते हैं कि पापा से जितना काम सीखा हूँ वही मेरा गुरु है, तो ये बट उसके बाद खुद शुरू किया। बाकी ट्रेनिंग मैंने बहुत जगह पे लिया, लैप्रोस्कोपी एंडोस्कोपी का ट्रेनिंग लिया था बाहर, यहाँ पे केरला में कोचीन में मैंने ट्रेनिंग लिया था, फिर अल्ट्रासोनोग्राफी का अलग से ट्रेनिंग लिया, तो बहुत सारे शुरुआती दिनों में था। और अभी क्योंकि खुद को अपडेट रखना या दुनिया में कहाँ क्या नया प्रोसेस हो रहा है बहुत जरूरी है, तो यूरोपियन सोसाइटी का मेंबर हूँ, यूरोपियन कॉन्फ्रेंस एवरी ईयर मैं अटेंड करता हूँ, हर साल एवरी ईयर, बाकी इंडिया में जो होता है उसमें तो है ही, यूरोपियन सोसाइटी कॉन्फ्रेंस में एवरी साल हर साल मैं अटेंड करता हूँ, सो दैट खुद को अपडेट रख पाऊँ, दुनिया में कहाँ क्या हो रहा है वो भी हमें मालूम चले और हम उनके साथ एट पार रहे। डिब्रूगढ़ क्यों আপনি কিয় বাছি ল'লে ডিব্ৰুগড়? ডিব্ৰুগড় বেছিকেলি বেছিকেলি দৰ্শকে জানিব বিচাৰিব যে ডিব্ৰুগড় আপুনি এজন ইমান স্পেচিয়েলিষ্ট এজন মানে ধৰক নাম থকা এজন ব্যক্তি বহুত ডাঙৰ, বাকী সাৰে শহৰ মে যাহা পে মই পহিলে কাম কৰতা থা ওহা পে আজ ভি যাতা হু এজ এ ভিজিটিং কনসালটেন্ট, কিন্তু বেছিভাগ সময় আপুনি ইয়াত দিয়ে দেখিছো সময় প্ৰায় 3 সপ্তাহে আপুনি ডিব্ৰুগড় থাকে। ডিব্ৰুগড় মে হু আচ্ছা শহৰ হে वेदर सबसे अच्छा है, मुझे मुझे छोटे शहर में रहना पसंद है, मुझे बड़े शहर का वो हलचल मुझे पसंद नहीं है, बिजी लाइफ यहाँ पे ये सबसे अच्छा है। मैं अपने दोस्तों को बोलता हूँ कि आई वॉक डाउन टू माई वर्क प्लेस, बहुत कम शहर में लोग ये कर सकते हैं कि घर से चलते हुए अपने काम की जगह दे जाए, तो ये ऐसे छोटे शहर में ही पसंद ये है। और मैं यहाँ पे आने के बाद देखा हूँ कि
वर्किंग एटमॉस्फेयर जो होता है ये दुनिया के किसी भी शहर से कंपेयर किया जा सकता है, तो ये क्यों नहीं। तो इसीलिए डिब्रूगढ़ मुझे पसंद आया और मैं अभी मैक्सिमम टाइम डिब्रूगढ़ में देता हूँ। हमारा सक्सेस रेट 45% है, 2018 के पहले 6 महीने में हमारा सक्सेस रेट अराउंड 43% है। मैं वही बोल रहा हूँ, दुनिया का किसी भी अच्छा सेंटर आप ले लीजिए तो उसके साथ सृष्टि आईवीएफ सेंटर को आप अभी कंपेयर कर सकते हैं कि हमारा सक्सेस रेट उतना है। इतने मैं अपना करंट ऑफ प्रश्न जानिब विशेष आपनको एग्राफी मानु के जदि आपन लगे ठिरान करले जे ए मानु ग्राफी আমি আইভিএফ করব লাগিব তে কি মানু ग्राफी কি ধরনে প্রস্তুত হব লাগিব কি ধরনে টেকেতে কিবা স্পেশাল থেকে টেস্ট বা স্পেশাল ডায়েট বা কেন কি কি ধরনের আপনার ট্রিটমেন্ট उनको हम डाइट प्लान देते हैं। आप अगर आप यहाँ पे टेबल पे बैठे हैं, अगर मेरे सामने देखे तो जब पेशेंट बैठते हैं पहले दिया हुआ है उनके लिए लो कार्बोहाइड्रेट डाइट प्लान। हम पेशेंट को ये डाइट प्लान देते हैं, उनको वजन कम करने के लिए बोलते हैं। जो जिनको ये जरूरत नहीं है, जिनका वजन ठीक है, उनको हम बाकी जो भी दवाई है या मेडिसिन है वो हम समझा देते हैं। यहाँ पे हमारा काउंसिलर है अलग से, मैं खुद पेशेंट को समझाता हूँ अगर जरूरत है। बहुत पेशेंट है क्योंकि मैं असमीज नहीं बोल पाता फ्लुएंटली, तो काउंसिलर है अलग से जो असमीज में उनको सारा चीज समझाते हैं वापस मैं समझाने के बाद। तो क्योंकि बहुत पेशेंट्स है जो फीमेल है, जो कोई ऐसा पर्सनल क्वेश्चन है जो बिकॉज आई एम ए मेल गायनेकोलॉजिस्ट, बहुत जगह पे वो बोलने में झिझकते हैं, तो हमारा काउंसिलर है वो फीमेल है, तो वो भी वापस वही चीज वो उनको बहुत अच्छी तरह से समझा सकते हैं। उनको देता आपको ही दे रहा हूँ। आईवीएफ में कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आईवीएफ के लिए कभी हॉस्पिटल में एडमिट होने का जरूरत नहीं है, आईवीएफ के लिए कभी भी एक जगह पे रहने का जरूरत नहीं है, आईवीएफ के लिए कभी भी बेड रेस्ट का जरूरत नहीं है। जो चीज ये लोग सोचते हैं ये गलत अफवाहें हैं, दीज आर मिथ्स। ये लोग सोचते हैं कि टेस्ट ट्यूब बेबी करे तो हमें शायद बेड रेस्ट पे रहना पड़ेगा, हमें कहीं भी जाने से मना होगा, हमें हॉस्पिटल में रहना पड़ेगा। नहीं, कभी भी हॉस्पिटल में रहने का जरूरत नहीं है, किसी भी टाइम पे बेड रेस्ट का जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, ये तो हम बोलते हैं कि सावधानी से रहिए, क्योंकि आप जानते हैं यहाँ का, हमारा इंडिया में या यहाँ पे रोड कंडीशंस क्या है। तो जब हम गाड़ी से जाएंगे या बस से जाएंगे किसी भी जगह पे, बहुत सारा अगर वाइब्रेशन या जर्किंग होगा तो उसमें अच्छा नहीं है। तो इसीलिए हम पेशेंट्स को बोलते हैं जितना हो सके रेस्ट पे। नॉर्मल प्रेगनेंसी के तो दिखे खबर होबो लगे लेकिन किसी भी पेशेंट अगर सोचिए आज अगर 40 साल उम्र में किसी कोई भी पेशेंट अगर नॉर्मली प्रेग्नेंट हो जाए, उनको जो जो चीज में हम सावधान करेंगे, एक आईवीएफ पेशेंट को भी हम वही चीज में सावधान करेंगे, बस इतना ही। बट किसी भी टाइम पे उनको हॉस्पिटल में रहने का कोई जरूरत नहीं। डॉक्टर प्रधान, मैं आपको अपना आरोग्य का जानना বিচাৰোঁ যে ইমানখিনি কথা জানিলো আমি, মই আশা কৰো আমাৰ দৰ্শকে বহুতখিনি কথা গম পাইছে আইভিএফ সম্বন্ধে। এতিয়া কথাটো হৈছে যে কিছুমানে ভয় কৰে আইভিএফ লৈ পেলাই বা অপাৰেশ্যন প্ৰচিডিউৰবিলাকৰ ভয় কৰে, কিন্তু খুব পেইনফুল নেকি আইভিএফ মোৰ মানে ধৰক। মই এক চিজ আপোনাক বতাওঁ, আইভিএফ ইয়ানি টেষ্ট টিউব বেবী মে কোই ভি পেইনফুল প্ৰচেছ নেহি হে। ইয়াহ পে এক প্ৰচেছ হে জাহা পে হাম স্ত্ৰী কে শৰীৰ সে ডিম্বাণু কো বাহাৰ লেতে, বাট ৱো চিজ হাম আণ্ডাৰ এনেস্থেশিয়া কৰতে হে, অৰ ৱো ভি সিৰ্ফ 5 মিনিট ইয়া 10 মিনিট কা প্ৰচেছ হে। तो जो भी पेशेंट आते हैं वो सिर्फ 2 घंटा पहले हॉस्पिटल में आते हैं, डिम्बाणु कलेक्शन का प्रोसेस अंडर एनेस्थेशिया होता है तो उनको कुछ मालूम नहीं चलता है, और प्रोसेस होने के 2 घंटे बाद वो खुद चल के घर जाते हैं।
तो एक चार घंटे के अंदर ये प्रोसेस होता है और वो भी अंडर एनेस्थीसिया होता है। और बच्चा जब तैयार हो जाता है या भ्रूण जब तैयार होता है उसको माँ के शरीर में डालने का जो प्रोसेस है इसमें एक अल्ट्रासाउंड करने में जितना दर्द होता है उतना ही। तो आप समझ सकते हैं रेगुलरली लोग जाके अल्ट्रासोनोग्राफी करवा रहे हैं, अल्ट्रासोनोग्राफी नहीं है केवल, कुछ भी नहीं है। तो एम्ब्रियो ट्रांसफर प्रोसेस में कोई भी दर्द नहीं है, एम्ब्रियो ट्रांसफर प्रोसेस सिर्फ 5 मिनट में होता है और उसके बाद पेशेंट को 15 मिनट उसी बेड पे लेटा रहना पड़ता है, उसके बाद वो खुद उठ के चलते जा सकते हैं। प्रोसेस में दर्द होने का कोई चांस नहीं है, जहाँ पे थोड़ा बहुत दर्द होने का चांसेस है वो प्रोसेस हम अंडर एनेस्थीसिया करते हैं। 5 मिनट का बेहोशी का इंजेक्शन देके वो हम करते हैं, तो उसमें पेशेंट को कुछ भी मालूम नहीं चलता। এতিয়া কথাটো হৈছে সবচে ডাঙৰ কথাটো হৈছে আৰ্থিক দিশটো, আমাৰ ফাইনেন্সিয়েল চাইডটো। এগৰাকী মহিলাই যদি আই ভি এফ লৈ যায়, আমাৰ ধাৰণাত আছে আই ভি এফ কৰিব গৈছে বহুত পইচা লাগিব, তেনেকুৱা এটা মানে সমাজত মানে এটা হেৰি এটা আছে, মানে ভাবে যে খুব বেছি পইচা লাগিব নেকি আই ভি এফ কৰিলে কেনেকুৱা হ'ব। তো সেই আৰ্থিক দিশটোৰ বিষয়ে আপুনি ক'ব নেকি? মই আপোনাক এক চিজ বতাবলৈ যাওঁ কি আজ কোনো ভি যো বহুত থোড়া বহুত আচ্ছা হস্পিটেল হে যাহা পে আচ্ছা সেটআপ আপোনাক মিলতা হে। देखिए मैं आपको बोल सकता हूँ कि आप खाना खाएं, आप रोड साइड ढाबा में खाएंगे या फाइव स्टार में खाएंगे, ये आपका चॉइस है। मैं आपको एक चीज बता सकता हूँ कि मैं आपको बोल सकता हूँ कि आपको आईवीएफ का जरूरत है, आप कहाँ पे करवाएंगे ये पूरा आपका चॉइस है। वैसे मैं बोलूंगा कि यहाँ पे लोग समझते हैं कि आईवीएफ में कॉस्ट बहुत होता है। हाँ ये मैं मानता हूँ कि शहर शहर कौन से शहर में आप कर रहे हैं उस हिसाब से आईवीएफ का कॉस्ट चेंज होता है, क्योंकि मैं इतने शहर में कर रहा हूँ। सेम आप मेरे पास जयपुर में करवाएंगे तो एक कॉस्ट होता है, चंडीगढ़ में करवाएंगे तो अलग कॉस्ट होता है, आप डिब्रूगढ़ में करवाएंगे तो उसका अलग कॉस्ट होता है, क्योंकि हर शहर का एस्टेब्लिशमेंट कॉस्ट अलग है। हर शहर में हॉस्पिटल चलाने का, उनका जो स्टाफ है उनको सैलरी देने का, सब कुछ हर शहर में अलग होता है। तो इसीलिए आईवीएफ बहुत कॉस्टली प्रोसेस है नहीं बोलूंगा, और डिब्रूगढ़ और यहाँ के शहर में मैं बोलूंगा कि बिल्कुल नहीं है। आप एक चीज समझ लीजिए, एक नॉर्मल डिलीवरी या सीजरी इसके लिए एक अच्छा हॉस्पिटल में अगर कोई पेशेंट को 4 से 5 दिन रहना पड़े, आप मिनिमम कितना एक्सपेंडिचर एक्सपेक्ट करते हैं? मैं उल्टा क्वेश्चन आपको पूछता हूँ कि आप मिनिमम कितना एक्सपेंडिचर आप सोचते हैं कि हो जाएगा 4-5 दिन हॉस्पिटल में रहना और सृष्टि जैसे हॉस्पिटल में रहना, और इसके लिए आप क्या सोचते हैं कि एक सिजेरियन अगर होता है कोई भी पेशेंट को तो कितना कॉस्टिंग आएगा? मैं बोल रहा हूँ किसी भी शहर में अगर आप करने जाए तो बच्चे का कुछ भी लाए, मतलब NICU, माँ का खर्चा, ऑपरेशन का खर्चा, रहने का खर्चा, सब कुछ मिलाकर ऑलमोस्ट 40 से 50 हजार रुपए आज तो आ ही जाता है। इतना तो आप मानेंगे। आईवीएफ का एवरेज कॉस्ट डिब्रूगढ़ शहर में 1 लाख रुपए तक आता है, 80 हजार से 1 लाख रुपए तक आता है। इसी में आईवीएफ का हो जाता है। अगर आप सोचते हैं कि आईवीएफ के पहले हम एक हिस्टेरोस्कोपी करते हैं, हिस्टेरोस्कोपी मतलब हम यूट्रस के अंदर बच्चादानी के अंदर कैमरा डाल के देखते हैं कि वहां पे सब कुछ ठीक है। हिस्टेरोस्कोपी का प्रोसेस, जो भी मेडिसिन लगता है वो, जो भी इन्वेस्टिगेशन होता है वो, और टेस्ट ट्यूब बेबी करने का प्रोसेस, सब कुछ अगर मैं ऐड अप करूं तब भी आपका खर्चा 1.5 लाख के ऊपर नहीं जाएगा। मैक्सिमम 80 हजार से 1.5 लाख के अंदर एक आईवीएफ साइकिल यानी आईवीएफ का ट्रीटमेंट हो सकता है। इससे कम में तो दुनिया में किसी भी शहर में बहुत कम खर्चे में यहाँ पे होता है। किसी भी बड़े शहर में आप किसी भी बड़े शहर में आप जाएंगे तो खर्चा इससे भी बहुत ज्यादा है, क्योंकि वहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट कॉस्ट ज्यादा है। तो मैं बोलूंगा कि अगर देखा जाए जो भी पेशेंट को, यानी जो भी कपल को बच्चा नहीं हो रहा है, आप सोच के देखिए कि वो लोग बहुत सारे जगह पे घूम के, बहुत सारे जगह पे ट्रीटमेंट करके जितना खर्चा होता है, अब एक आईवीएफ साइकिल उसके सामने कुछ भी नहीं है। और ये भी समझना है कि आईवीएफ करने के लिए कोई भी पेशेंट को यानी कपल को तैयार करने में, प्रिपेयर करने में ऑलमोस्ट 1.5 से 2 महीना टाइम लगता है। तो वो काउंसलिंग हो,
हो सकता है और उसमें वो लोग धीरे धीरे पैसा जमा करके उनको टाइम मिलता है कि वो पैसा जमा कर पाए और आईवीएफ का ट्रीटमेंट कर पाए। तो इसीलिए मैं ये नहीं बोलूंगा, लेकिन कोई भी अगर सोचे कि उनको ट्रीटमेंट का जरूरत है वो धीरे धीरे वो जमा करके कर सकते। ডক্টর প্রধান, আমার দর্শকক আপনি বহুত জ্ঞান দিলে আই ভি এফ সম্বন্ধে। এটা মই আপনাকে একটা কথা সুদিব বিচার যে আপনার যদি কোনো আমার এই প্রবলেম চাই পেলায় আপনার যদি কোনো মহিলায় বা কোনো দম্পতি আপনার যদি লগ করব বিচার কত লগ পাব আপনার ইয়াতে লগ পাব সৃষ্টি হসপিটাল হয় ডিব্রুগড় এভরি ডে। লেকিন মানে ইয়ে বলুগা কি পেলে সে অ্যাপয়েন্টমেন্ট লেকে আনা জরুরি হয় কিন্তু জিতনে কি পেশেন্ট আই ভি এফ কে আতে হ্যাঁ উনকো সমঝানা सारा चीज उनको एक्सप्लेन करना टाइम लगता है। ये नॉर्मल पेशेंट देखने जैसा नहीं है जहाँ पे बहुत कम टाइम में या 10-15 मिनट में हो जाता है। एक एक कपल को काउंसिलिंग में या उनको समझाने में उनको ट्रीटमेंट समझाने में ऑलमोस्ट आधा घंटा या 45 मिनट्स के ऊपर लगता है। तो इसीलिए अपॉइंटमेंट लेके आना अच्छा है और यहाँ के आई वी एफ यानी उनका वो कॉल करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, डायरेक्टली मुझे कॉल करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, नहीं तो आई वी एफ डिपार्टमेंट का जो फोन नंबर है उसमें फोन करके वो लोग अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। ইমান পৰে আমি ডক্টৰ প্ৰধানৰ পৰা আমি বহুতখিনি কথা গম পালোঁ আই ভি এফ সম্বন্ধে। বহুত আমাৰ মিথ আছিলে, ভ্ৰান্তি আছিলে আমাৰ কিছুমান আই ভি এফ সম্বন্ধে বা আমাৰ প্ৰেগনেঞ্চি সম্বন্ধেও আমাৰ কিছুমান ভুল ধাৰণা আছিলে। সেই সকলোবোৰ ধাৰণা আমাৰ এতিয়া প্ৰায় নাইকিয়া হৈছে, ভুল ধাৰণা নাইকিয়া হৈছে। আৰু ডক্টৰ প্ৰধানে ইমান বিজি শ্বেডিউলৰ পৰা তেখেতে আমাৰ বিশেষকৈ ডিব্ৰুগড় আমাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ দৰ্শকৰ কাৰণে সময় উলিয়াই আমাক ইমানবিলাক মূল্যৱান কথা ক'লে। আমি আশা কৰোঁ যে আমাৰ এই বিশেষ এই অনুষ্ঠানটোৰ পৰা আমাৰ যিসকল দৰ্শক তেখেতলোকে বহুতো উপকৃত হ'ব আৰু আমি ডক্টৰ প্ৰধানক আমি আমাৰ সমূহ ইউনিটৰ ফালৰ পৰা আমি তেখেতক ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু আশা কৰোঁ তেখেতৰ লগত আমি এনেকৈ আৰু প্ৰগ্ৰেম কৰিম আৰু আৰু যাতে আমি ইয়াৰ বিষয়ে আমি যাতে তেখেতৰ পৰা জানিব পাৰিম। ডক্টৰ প্ৰধান, থেংক ইউ ভেৰি মাছ ফৰ গিভিং চ' মাছ টাইম। থেংক ইউ, নমস্কাৰ।